Hello children, welcome to my channel. This is your Radharani ma'am and today I am going to solve a problem that you children as well as grown-ups often face while conversing in English. Now what is the problem that all of you come across? The problem is when to use has, when to use have and when to use had. Not only you children, even the elders, even the grown-ups have this problem. They face the problem. They don't know where to use has, have and had. So here I am to solve your problem of has, have and had. So children, before I begin, I would like to tell you that have, has and had all are helping verbs, children, that are used with main verbs. So what do you need to know first is that has, have, had, all these are helping verbs. All these are helping verbs, which are used with main verbs. All these are helping verbs used with main verbs. Now children, when do we use has and have? Children, we use has and have in case of present tense and had in case of your past tense. So quickly make a note of this. Has and have are used in present tense. Has and have are used in present tense. Okay children, has and have are used in present tense, whereas had is used in case of your past tense. We will come to had later on. First let us deal with has and have. Okay children, so basically let me tell you, we use has and have in case of present perfect tense. Children, present perfect tense यानि कि जो काम हमने अभी खत्म किया है, the work we have finished just now, इन सारे work के लिए हम लोग use करते हैं present perfect tense. और present perfect tense में हमें लगता है has and have. So let us write. Has and have are used in present perfect tense. Has and have are used in present perfect tense. यानी कि for those works which have been completed just now. Okay children, has and have हम लोग present perfect tense में use करते हैं. कुछ ऐसे work, कुछ ऐसे actions समझाने के लिए जो कि अभी हुआ है, जो कि अभी हुआ है, right? Like if I say, I have taken my lunch. इसका मतलब ये हुआ कि मैंने अभी के अभी लंच लिया है और अभी मैंने हाथ भी नहीं धोया,
right? That means I have completed my lunch just now and I have not even washed my hand yet. समझ में आया? मतलब जो काम हमने अभी के अभी खत्म किया है, right? Like suppose if I say I have completed my homework, मतलब मैंने अभी के अभी अपना homework complete किया है और अभी के अभी अपना copy बंद किया है, right? So it means actions which are completed just now. जो actions अभी के अभी खत्म हुआ है उन actions के लिए हम लोग use करते हैं has and have. Okay? तो फिर दो चीजें याद रखना है. एक has and have present perfect tense में use होता है. Present perfect tense यानी कि जो काम अभी के अभी खत्म हुआ है उन काम के लिए हम लोग यूज करते हैं प्रेजेंट परफेक्ट टेंस. प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में हम लोग हेल्पिंग वर्ब के तौर पे हैज और हैव को यूज करते हैं. अब देखना ये है कि हैज हम लोग कब यूज करते हैं और हैव हम लोग कब यूज करते हैं. चिल्ड्रन, वैसे तो ये है सल्यूशन कि हैव हम लोग यूज करते हैं इन केस ऑफ फर्स्ट पर्सन, इन केस ऑफ सेकंड पर्सन एंड इन केस ऑफ थर्ड पर्सन प्लूरल नंबर. लेकिन फर्स्ट पर्सन क्या है ये समझना पड़ेगा, सेकंड पर्सन क्या है ये समझना पड़ेगा, थर्ड पर्सन प्लूरल ये भी थोड़ा समझना पड़ेगा. इससे अच्छा है मैं और भी सिंपल करके आपको समझाऊं कि जब सब्जेक्ट होगा आई, सब्जेक्ट होगा यू, सब्जेक्ट होगा प्लूरल इन नंबर, तब हम लोग यूज करेंगे have. So let us write down. When the subject, when the subject is I, comma you, comma or plural in number यानी कि जब subject एक से ज्यादा हो, जब हम लोग एक से ज्यादा लोगों के बारे में बात कर रहे हैं या एक से ज्यादा चीजों के बारे में बात कर रहे हैं तब सब्जेक्ट हो गया प्लूरल. ओके, तो जब सब्जेक्ट होगा आई, सब्जेक्ट होगा यू या सब्जेक्ट होगा एक से ज्यादा लोग या एक से ज्यादा चीज, तब हम लोग यूज करेंगे have, राइट? सो व्हेन द सब्जेक्ट इज आई, यू और प्लूरल इन नंबर, हैव इज यूज्ड एज हेल्पिंग वर्ब. ओके, सो व्हेन द सब्जेक्ट इज आई, यू or plural in number, when the subject is I, you or plural in number, yani ki jab hum log ek se zyada logo ke bare mein baat kar rahe ho ya ek se zyada cheezon ke bare mein baat kar rahe ho tab subject plural hota hai aur tab hum use kar sakte hain have. Understood? Kuch examples dekh lete hain. जैसे कि आई हैव डन माई होमवर्क, आई हैव डन माई होमवर्क. नंबर टू, यू हैव ड्रॉन अ ब्यूटिफुल पिक्चर, यू हैव ड्रॉन अ ब्यूटिफुल picture. The children have enjoyed the game. The children have enjoyed the game.
बच्चों यहाँ पे देख लो, I के साथ जहाँ पर सब्जेक्ट हो I, वहाँ पे हेल्पिंग वर्ब है have. जहाँ पे सब्जेक्ट हो you, वहाँ पे हेल्पिंग वर्ब है have. जहाँ पे सब्जेक्ट हो प्लूरल, बच्चों यहाँ पे सब्जेक्ट क्या है? The children, यानी कि एक से ज्यादा बच्चे, प्लूरल इन नंबर. तो हम लोग क्या यूज करेंगे? वी विल यूज हैव एज हेल्पिंग वर्ब. चिल्ड्रेन, और एक चीज नोटिस करना है कि हैव के साथ और हैज के साथ हमेशा वी थ्री फॉर्म ऑफ वर्ब लगता है, राइट? वी थ्री ऑफ फॉर्म ऑफ वर्ब. यहां पे देखो, यहां पे डन, डन इज द वी थ्री फॉर्म ऑफ वर्ब. यहां पे ड्रॉन, ड्रॉन इज द वी थ्री फॉर्म ऑफ वर्ब. यहाँ पे enjoyed is the V3 form of verb. Now V3 form. Now what is the V1 form? What is the V2 form? And what is the V3 form? Let us see. Here I have got some place. So let me explain you here. V1, V2, V3. V1. What is the V1 form of? What is the V1 form of done? What is the V1 form of done? Do you know? Do, did, done. Right? Do, did, done. What is the V3 form of drawn? Draw, drew, drawn. So, this is V1, V2 and V3. And children, in V3 form, you will always use has along with the verb in V3 form. तो हम लोगों ने क्या सीखा? हम लोगों ने ये सीखा कि present perfect tense में हमेशा has और have use होता है. दूसरा चीज हम लोगों ने ये सीखा कि प्रेजेंट परफेक्ट टेंस यानी कि जो काम अभी के अभी खत्म हुआ है, उन कामों के लिए हम लोग यूज करते हैं प्रेजेंट परफेक्ट टेंस. तीन नंबर हम लोगों ने क्या सीखा कि हैव हम लोग तब यूज करते हैं जब सब्जेक्ट होगा आई, सब्जेक्ट होगा यू, या सब्जेक्ट होगा प्लूरल इन नंबर, एक से ज्यादा लोगों के बारे में या एक से ज्यादा चीजों के बारे में जब हम लोग बात कर रहे हो, तब सब्जेक्ट होता है प्लूरल. और प्लूरल सब्जेक्ट के लिए हम लोग यूज कर सकते हैं हैव. सो व्हेन द सब्जेक्ट इज आई, व्हेन द सब्जेक्ट इज यू, एंड व्हेन द सब्जेक्ट इज प्लूरल इन नंबर, वी यूज हैव. और हैव के साथ हमेशा V3 फॉर्म ऑफ वर्ब जुड़ता है. यहाँ पे देख सकते हैं हम लोग कि हैव के साथ डन जुड़ा है जो कि V3 फॉर्म ऑफ डू है. यहाँ पे हैव के, इन द सेकेंड सेंटेंस यू हैव ड्रॉन, यहाँ पे हैव के साथ V3 फॉर्म ऑफ ड्रॉ जुड़ा है जो कि है ड्रॉन, ड्रॉ, ड्रू, ड्रॉन. सो V3 फॉर्म ऑफ ड्रॉ है ड्रॉन. और तीसरा बच्चों, द चिल्ड्रन हैव एंजॉयड, हैव के साथ जुड़ा है एंजॉयड, यानी कि एंजॉय, एंजॉयड, एंजॉयड, वो भी है V3 फॉर्म ऑफ verb. So I hope it is clear. The usage of have is clear to you. Now we will move on to has. Has kab use hota hai? Wo dekh lenge abhi. Let me rub the board for this. Now when the subject is singular in number, when the subject is singular in number, comma, we use has. बच्चों
जब सब्जेक्ट होगा सिंगुलर इन नंबर, यानी कि जब हम लोग किसी एक चीज के बारे में या किसी एक आदमी के बारे में बात कर रहे हो, तब वी विल यूज हैज एज अ हेल्पिंग वर्ब. लेकिन अदर देन आई एंड यू, बच्चे आई भी तो सिंगुलर है, लेकिन आई के लिए हम लोग हैज कभी नहीं यूज करेंगे. ओके, सो लेट अस राइट एक्सेप्ट आई एंड यू. बच्चों यू सिंगुलर के तौर पे भी यूज कर सकते हैं, प्लूरल के तौर पे भी यूज कर सकते हैं. इसीलिए बच्चों यू के साथ भी हम लोग हैज नहीं लिखते हैं. तो हम लोग किसके साथ हैज नहीं लिखते हैं? वी डोंट राइट हैज विथ आई, विथ यू और विथ प्लूरल सब्जेक्ट्स. हम लोग हैज लिखते हैं सिंगुलर सब्जेक्ट्स के साथ. जब सब्जेक्ट किसी एक के बारे में हो, किसी एक के बारे में जब कुछ कहा जा रहा हो, तब हम लोग यूज करते हैं हैज. जैसे कि शी हैज कंप्लीटेड हर प्रोजेक्ट. शी हैज कंप्लीटेड हर प्रोजेक्ट, यानी कि उसने अभी के अभी अपना प्रोजेक्ट खत्म किया है. राइट, शी हैज कंप्लीटेड हर प्रोजेक्ट. हैज कंप्लीटेड प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है बच्चों, मतलब अभी के अभी उसने अपना प्रोजेक्ट कंप्लीट किया. यहाँ पे सब्जेक्ट है शी, शी यानी कि एक, किसी एक के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं, तो सब्जेक्ट हो गया सिंगुलर. तो जब सब्जेक्ट होगा सिंगुलर तो हेल्पिंग वर्ब होगा हैज इन केस ऑफ योर प्रेजेंट परफेक्ट टेंस. ओके, सो इन केस ऑफ योर प्रेजेंट परफेक्ट टेंस वी विल यूज हैज इन केस ऑफ सिंगुलर सब्जेक्ट्स. जब सब्जेक्ट किसी एक के बारे में बात कर रहा हो और सब्जेक्ट को देखकर लग रहा है कि वो कि कोई एक ही है, और सेंटेंस लग रहा है कि प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है, यानी कि कोई काम अभी के अभी खत्म हुआ है, तो हम लोग क्या यूज करेंगे एज हेल्पिंग वर्ब? यस, यू आर एब्सोल्युटली राइट, वी विल यूज हैज एज द हेल्पिंग वर्ब. और देख लो बच्चों हैज के साथ V3 फॉर्म ऑफ वर्ब है, कंप्लीटेड, कंप्लीट, कंप्लीटेड, कंप्लीटेड. तो हैज और हैव के साथ हमेशा हम लोग V3 फॉर्म ऑफ वर्ब यूज करते हैं. राइट, आई होप V1, V2, V3 इज क्लियर टू यू. यस, ओके, सो नाउ वी विल मूव ऑन टू हैंड, द यूज ऑफ हैंड. सो लेट मी रब द बोर्ड फॉर दिस. Okay, so children, we use hand in past perfect tense, past perfect tense. Okay, so हम लोग had कब use करते हैं? In case of past perfect tense. पास्ट परफेक्ट टेंस के लिए हम लोग हैड यूज करते हैं एज अ हेल्पिंग वर्ब. पास्ट परफेक्ट टेंस मतलब जब दोनों एक्शन एक साथ हो रहा है. ओके चिल्ड्रन, जब दो एक्शंस एक साथ हो रहा है, नहीं हो रहा है, नहीं हो चुका है इन द पास्ट. जब दो एक्शन दोनों ही पास्ट में हो चुका है लेकिन एक के बाद एक एक्शन हुआ है, तो हमें ये देखना है कि कौन सा एक्शन पहले हुआ है, यानी कि कौन सा एक्शन ज़्यादा पास्ट है. उस एक्शन को हम लोग हैड प्लस V3 फॉर्म में लिखते हैं. एक बार देख लेते हैं कुछ एग्जांपल्स. द पेशेंट had
द डॉक्टर अराइव्ड। देख लेते हैं बच्चों, यहां पे दोनों एक्शन हुआ है, दो दो एक्शन एक ही सेंटेंस में है। एक एक्शन है पेशेंट का मर जाना, द पेशेंट हैड डाइड, तो एक एक्शन हो गया पेशेंट का मर जाना। दूसरा एक्शन क्या हुआ, द अराइवल ऑफ द डॉक्टर, डॉक्टर का अराइव होना, डॉक्टर का आना। तो एक सेंटेंस में दो इंसिडेंट घट रहा है, घट चुका है, राइट? एक सेंटेंस में दो इंसिडेंट घट चुका है। क्या क्या है वो दो इंसिडेंट? एक इंसिडेंट है पेशेंट का मर जाना, दूसरा इंसिडेंट है डॉक्टर का आना। अब ये बताओ कि कौन सा एक्शन पहले हुआ है, डॉक्टर पहले आए या पेशेंट पहले गुजर गया, कौन सा हुआ पहले? यस, यू आर करेक्ट, द पेशेंट हैड डाइड। देखो बच्चों, पहले पेशेंट गुजर गया, ये एक्शन पहले हुआ है, और डॉक्टर बाद में आए हैं। तो जो एक्शन, दोनों के दोनों एक्शन ही पास्ट में हुआ है, राइट? दोनों के दोनों एक्शन भी पास्ट में हुआ है, लेकिन इन दोनों एक्शन में कौन सा एक्शन पहले हुआ? पेशेंट फर्स्ट डाइड, पेशेंट पहले गुजर गया। इसीलिए जो एक्शन पहले हुआ है उसको हम लोग कैसे लिखेंगे, हैड प्लस v3। ये देखो बच्चों, हैड प्लस v3, हैड प्लस v3। और कौन सा एक्शन बाद में हुआ, डॉक्टर्स अराइवल। तो यहां पे हम लोग वर्ब को चुनेंगे, यहां पे v2 फॉर्म ऑफ वर्ब, यानी कि सिंपल पास्ट टेंस। जो एक्शन बाद में हुआ है उसका वर्ब होगा सिंपल पास्ट टेंस, जो एक्शन पहले हुआ है उसका एक्शन होगा पास्ट परफेक्ट टेंस में। पास्ट परफेक्ट टेंस यानी कि हैड प्लस v3 फॉर्म ऑफ द वर्ब, राइट? सो यहां पे सब कुछ क्लियर है, आई होप एवरीथिंग इज क्लियर टू यू, दैट व्हेन डू वी यूज हैड, हम लोग हैड कब यूज करते हैं? हैड हम लोग तब यूज करते हैं जब पास्ट परफेक्ट टेंस में सेंटेंस हो। पास्ट परफेक्ट टेंस यानी कि जब पास्ट में दो एक्शन घट गया हो और दोनों एक्शन में से पहला एक्शन, किस पहला एक्शन को हम लोग किस में लिखते हैं, हैड प्लस v3 फॉर्म में लिखते हैं, जैसे कि हैड डाइड। और जो दूसरा एक्शन घटा है उसके वर्ब को हम लोग लिखते हैं इन v2 फॉर्म, v2 यानी कि सिंपल पास्ट टेंस। ओके, सो आई होप एवरीथिंग इज क्लियर टू यू, आई होप यू हैव अंडरस्टूड। तो ये बात जान लेना जरूरी है कि हैज और हैव कब यूज करना है और कैसे यूज करना है, और उसके साथ हैड भी कैसे यूज करना है। तो एक बार और बार बार ये वीडियोस को देखिए और अपने कॉन्सेप्ट को क्लियर कीजिए, और बेझिझक, कोई भूल बगैर, स्पीक इन इंग्लिश फ्लुएंटली विथ योर फ्रेंड्स, कलीग्स एंड रिलेटिव्स। ओके, सो ऑल द बेस्ट, गुड बाय, एंड वी विल मीट सून।